करके दिखाएंगे। तो अब हम बात कर लेंगे 2 TB हमारे पास हार्ड ड्राइव है। यहाँ पर देख सकते हैं ये अभी तक अनबॉक्स नहीं हुई, इसको अभी हम लोग फर्स्ट टाइम ही यूज़ करने वाले हैं। और यहाँ पर इसकी जो कंपनी वगैरह आप लोग यहाँ पर इसको देख सकते हैं। जल्दी से इसको अनबॉक्स करते हैं, फिर इसकी डिटेल हम लोग जो है देखेंगे, क्योंकि ये पैकेट बिल्कुल बंद है। तो हार्ड ड्राइव को मैंने अभी ओपन कर दिया। यहाँ पर इसके देख सकते हैं चीज़ें, वारंटी वगैरह सब कुछ आप लोगों को यहाँ पर नज़र आ रही है और डिटेल भी लिखी हुई है। दूसरा ये मेड इन थाईलैंड है। तो इसको अभी इस हार्ड ड्राइव को हम लोग जो है वो DVR के अंदर लगाएंगे।